أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیز الباب سب سے پہلے تو جس طریقے سے آپ کے علم میں ہے کہ تمام اداروں کو بند کر دیا گیا ہے تو اب آپ کے کو کالج نہیں آ سکتے تو آپ کے تمام لیکچرز آن لائن ہوں گے تو اسی سلسلے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہیں تو زوم میٹنگ کا اہتمام اسی لیے کیا گیا ہے تاکہ آپ لوگ علم کی روشنی سے مستفید ہو سکیں اور آپ علم حاصل کر سکیں تاکہ آپ کا یہ قیمتی وقت ضائع نہ ہو۔ عزیز طلبہ، جس طریقے سے آپ کی تعلیم جو ہے ہمارے لیے بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے، تو ہمارا مقصد ہی طلبہ کے ساتھ انٹریکشن کا، آپ لوگوں کو تعلیم دینا اور آپ کو بہتر فیسلٹیز پرووائڈ کرنا، تعلیم کے مواقع فراہم کرنا، کہ یہ نہ ہو کہ یہ جو آپ کا وقت ہے یہ آپ کا ضائع ہو جائے۔ تو اسی وجہ سے آن لائن لیکچرز کا اہتمام کیا جا رہا ہے تاکہ آپ اس رعنیا کے درمیان بھی اپنے علم حاصل کر سکیں۔ تو عزیز طلبہ، ہم پہلے تھوڑا سا آج کے سیشن کے اندر ہمارے پاس جو شارٹ کورس آیا ہوا ہے 40% ریڈیوس سلیبس کے ساتھ، تو ہم اس کی بات کریں گے۔ تو یہاں پہ اب ہمارے پاس کیا ہے، تو جیسا آپ لوگوں کے علم میں ہے کہ ٹیکنیکل بورڈ نے آپ کا سلیبس شارٹ کر دیا گیا ہے، تو اس شارٹ سلیبس کے بارے میں ہم بات کریں گے آج۔ اس سلیبس کے اندر آپ کا کیا کیا چیزیں کم کی گئی ہیں اور کیا کیا کس طریقے سے کی گئی ہیں اس کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں۔ تو ہم آتے ہیں اپنے کورس کی طرف، تو یہاں پہ ہم مزید چلتے ہیں کورس آؤٹ لائن کی طرف۔ تو یہاں پہ ہم کورس لائن اوپن کرتے ہیں۔ آپ کو یہ کورس آؤٹ لائن جو ہے وہ ٹیکنیکل بورڈ کی ویب سائٹ سے یا پھر آپ کے ادارے کے قریب واقع فوڈ اسٹریٹ شاپ سے فریز سے بھی مل جائے گی، آپ کو گروپ کے اندر بھی بھیج دی جائے گی، تو اس لیے آپ لوگوں نے وہاں سے یا جس بھی طریقہ کار کے ذریعے آپ کر سکیں وہ آپ وہاں سے وہ جو ہے یہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ ہم چلتے ہیں آپ لوگوں کے آؤٹ لائن کی طرف۔ تو یہاں پہ ہمارے پاس 40% کریکولم جو ہے اس کی بات کریں گے۔ تو ہمارا جو پارٹ ون کا جو کریکولم ہے اس کے اندر کیا کیا چیزیں شامل کی گئی ہیں اور کیا کیا چیزیں اس میں سے ختم کر دی گئی ہیں، ہم اس کے بارے میں بات کریں گے۔ تو یہاں پہ ہمارے پاس جو کمپلسری سبجیکٹ ہے، یہ تمام چیزوں کا آپ کے پاس ہوگا، انگلش، اردو، اسلامیات وغیرہ کے بارے میں۔ اب ہم بات کرتے ہیں ہمارے سبجیکٹ کی۔ تو بزنس آئی ٹی کے لحاظ سے، اگر بزنس آئی ٹی کے لحاظ سے بات کی جائے تو یہاں پہ آپ کے پاس یہ ہم نے پہلے ہی بات کر چکے ہیں، تو یہ 100 marks کا سبجیکٹ ہے۔ تو اس کے اندر ہمارے پاس کیا کیا چیزیں شارٹ کی گئی ہیں اس کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں، اور ہم کہاں تک پڑھ چکے ہیں اس کی بات کریں گے تاکہ ہم آگے دوبارہ سٹارٹ کر سکیں۔ تو عزیز طلبا، جس طریقے سے آپ لوگوں نے کمپیوٹر کی ڈیفینیشن، انفارمیشن ٹیکنالوجی کی ڈیفینیشن، ڈیٹا اور انفارمیشن کی ڈیفینیشن کے بارے میں پڑھ چکے ہیں، تو یہاں پہ ہمارے پاس یہ جو ٹاپکس ہیں ہمارے وہ کور ہو چکے ہیں۔ تو ہمارے پاس جو ہے آپ کے پاس ٹائپس آف ڈیٹا بھی ہم نے پڑھ لی تھی کہ آپ کے پاس ڈیٹا کئی قسم کا ہوتا ہے۔ اس کے اندر ہم نے بات کی تھی کہ آپ کے پاس ڈیٹا جو ہے آپ کے پاس الفابیٹک ہو سکتا ہے، نمیرک ہو سکتا ہے، الفا نمیرک ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ ہمارے پاس آڈیو ڈیٹا ہو سکتا ہے، ویڈیو ڈیٹا ہو سکتا ہے۔ پھر ہم نے ڈیٹا پروسیسنگ کی بات کی تھی کہ وہ عمل جس کے اندر ہم ڈیٹا کو انفارمیشن میں تبدیل کرتے ہیں تو ڈیٹا پروسیسنگ کہلاتا ہے۔ اس کے بعد ہم نے کہا تھا کہ ڈیٹا پروسیسنگ سائیکل کے جب ہم ڈیٹا پروسیسنگ کریں گے تو ان پٹ دیں گے، ان پٹ کے بعد آپ کی پروسیسنگ ہوگی، آؤٹ پٹ آئے گی۔ تو اس دوران کئی مراحل ہوتے ہیں، سب سے پہلے ڈیٹا اکٹھا کرنا، پھر ڈیٹا کی چھانٹی کرنا، ڈیٹا کا تجزیہ کرنا، اور باقی یہ سارے عوامل ان کے بارے میں ہم پہلے بات کر چکے ہیں کہ ان میں سے کون کون سے عوامل ہیں اور وہ کس طریقے سے آپ کے پاس وہ پذیر ہوتے ہیں، تو ان کی بات پہلے ہی ہم کلاس کے اندر پڑھ چکے ہیں۔ اس کے بعد کلاسیفیکیشن آف ڈیٹا پروسیسنگ کی بات تھی، تو آپ کے پاس جو ڈیٹا پروسیسنگ ہے اس کو کتنے درجات کے اندر تقسیم کیا گیا ہے، تو وہ بات بھی ہم کر چکے ہیں۔ تو ہم نے کہا تھا کہ ہمارے پاس کیا ہے، دستی ڈیٹا پروسیسنگ ہے آپ کے پاس جو ہم ہاتھ وغیرہ سے کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے بات کی تھی کہ آپ کے پاس میکینیکل ڈیٹا پروسیسنگ ہے جس کے اندر ہم مشینز وغیرہ کو استعمال کرتے ہیں، اور اس کے بعد ہم نے بات کی تھی کہ آپ کے پاس ہے
इलेक्ट्रिकल डाटा प्रोसेसिंग है या इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग है, ऐसी डाटा प्रोसेसिंग जिसके अंदर हम कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं, तो हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग कहलाती है। उसके बाद हमारे पास डाटा प्रोसेसिंग सिस्टम क्या होता है वो हम बात पहले कर चुके हैं। इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग का फायदा क्या होता है उसके बारे में बात कर चुके हैं। कंप्यूटर के डेफिनेशन और उसके एडवांटेजेस वगैरह की बात कर चुके हैं, उसके अंदर हमने बात की थी कि ये दोनों एक ही तरीके से होना चाहिए। उसके बाद हमारे पास है जो जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स वाला है वो आपका टॉपिक खत्म कर दिया गया कि कंप्यूटर की जनरेशन के मुख्तलिफ अदवार के अंदर कंप्यूटर मुख्तलिफ किस्म के थे वो इस्तेमाल किए गए थे, तो वहां पे उसके बारे में बात करनी थी लेकिन वो सारे यहाँ से खत्म कर दिया गया है। तो यहाँ पे आपके पास जी दुर्बा हमने बात की कि जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स, कंप्यूटर की जो नस्लें होती हैं वो वहां से खत्म कर दिया गया है। उसके बाद आपके पास टाइप्स ऑफ कंप्यूटर्स जो हैं वो हमारा सवाल रहता है, तो यहाँ से हमने बात स्टार्ट करनी है। क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर्स को भी खत्म कर दिया गया है, तो आपकी पावर्स के लिहाज से कंप्यूटर्स को मुख्तलिफ अकसाम के अंदर तकसीम किया जाता है, वो क्लासिफिकेशन कहलाती है। बेसिक आपको पता होना चाहिए लेकिन ये है कि कोर्स के अंदर शामिल नहीं होना, इसका ये मतलब नहीं है बेटा कि आपको बिल्कुल कंसेप्ट का नहीं पता होना चाहिए। आपको कंसेप्ट का पता होना ही चाहिए लेकिन इसका मतलब ये होता है कि वो पेपर का हिस्सा नहीं है, उसके बारे में पेपर में सवाल नहीं पूछा जाएगा। लेकिन आपको अपनी लाइफ के अंदर, लोगों से कंपटीशन के अंदर इन चीजों के बारे में सवाल किया जा सकता है, और जब आप वहां पर होंगे तो आप ये पता होना चाहिए। उसके बाद हमने बेसिक कंपोनेंट्स कंप्यूटर की जब डेफिनेशन की थी तो कंप्यूटर के बेसिक कंपोनेंट्स की बात की थी, और उसके अंदर हमने सिस्टम यूनिट डायग्राम बनाई थी जिसके अंदर हमने बात की थी कि किस तरीके से एक कंप्यूटर काम करता है। उसके बाद कंप्यूटर के फंक्शनल यूनिट के अंदर हमने सीपीयू के बारे में बात कर ली थी, उसके अलावा हमने मेमोरी के बारे में बात कर ली थी कि मेमोरी यूनिट्स कौन कौन से होते हैं। तो सीपीयू के अंदर आपने कंट्रोल यूनिट और आपके पास क्या है अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट की बात कर ली थी। तो अब हमारे पास मेमोरी यूनिट्स भी हमारे कवर हो चुके हैं, तो अब हमारे पास जो रहता है उसके अंदर आपके पास इनपुट यूनिट है और आउटपुट यूनिट है जिसके बारे में हमने बात करनी है। तो उसके अलावा इनपुट और आउटपुट यूनिट के लिहाज से ही हमारे पास डिवाइसेस की बात करेंगे, कौन कौन से आलात हैं जो इनपुट के लिए इस्तेमाल होते हैं और आउटपुट के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो हम हार्डवेयर की डेफिनेशन तो अजीज तुलबा कर चुके हैं, तो यहाँ पे आपके पास नेक्स्ट जो है हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बारे में, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर क्या होते हैं उनके बारे में बात होगी। तो यहाँ पे आपके पास क्या है कि हार्डवेयर क्या होते हैं और सॉफ्टवेयर, इनके अंदर डिफरेंस क्या होता है, लेकिन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है, इनके यूज वगैरह क्या है, ये आपके सिलेबस में से खत्म कर दिया गया है। तो नीचे हमारे पास था डॉज, एक अलहदा से हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो उसको सिर्फ और सिर्फ क्या है आपके पास क्या है सारे का सारा उसे खत्म कर दिया गया, एक्सक्लूड कर दिया गया ऑपरेटिंग सिस्टम वाले हिस्से के अंदर। आपके पास विंडोज वाले पोर्शन के अंदर भी आपके पास सिर्फ और सिर्फ डेस्कटॉप और उसके आपके पास कंपोनेंट्स की बात होगी, और उसके बाद हमारे पास जो मजीद है उसके अंदर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट वर्ड आ जाता है। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर सारी चीजें शामिल हैं, तो उसके अंदर जो चीज खत्म की गई है हम उसके ऊपर आ जाते हैं। तो आपके पास फुट नोट्स वाला और पिक्चर्स वगैरह और उसकी फॉर्मेटिंग वगैरह को खत्म कर दिया गया है। तो इंसर्ट मेन्यू के अंदर दो कमांड्स खत्म की, तीन कमांड्स खत्म की गई हैं, उसके अंदर कमेंट्स है, फुट नोट्स और पिक्चर्स वगैरह और उनकी फॉर्मेटिंग को खत्म किया गया है। इसके अलावा इंसर्ट मेन्यू के अंदर ही आपके पास पेज ब्रेक आती है, पेज ब्रेक के अंदर आपके पास क्या है सेक्शन ब्रेक है, तो पेज ब्रेक शामिल होगी लेकिन सेक्शन ब्रेक और बैकग्राउंड प्रिंटिंग को खत्म कर दिया गया है। इसके अलावा आपके पास इंसर्ट के अंदर ही टेबल ऑफ कंटेंट्स हैं, ग्लॉसरी है, हाइपरलिंक्स हैं और बुक्स मार्क्स हैं, ये भी टॉपिक्स वहां से खत्म कर दिए गए हैं। टेबल्स को शामिल करना ये शामिल है लेकिन आपके पास क्या है फार्मूला इम्प्लीमेंटेशन जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के टेबल के अंदर है उसे खत्म कर दिया गया है। तो सिर्फ और सिर्फ आपके पास फार्मूला इम्प्लीमेंटेशन जो है वो आपके पास सम, मिनिमम, मैक्सिमम और काउंट को, ये बात अभी वाजह नहीं है कि इसके बारे में इसको शामिल किया गया है या इसको एक्सक्लूड किया गया है। अजीज तलबा जिस तरीके से आप पास, तो अजीज तलबा हम बात कर रहे हैं कि हमारे पास है आगे जो है प्रिंटिंग वाला सेक्शन है डॉक्यूमेंट की प्रिंटिंग के अंदर, तो प्रिंटर की सिलेक्शन और प्रिंटर सेटिंग वगैरह शामिल हैं।
उसके अलावा आपके पास टाइपिंग की प्रैक्टिस वगैरह आपने करनी है, प्रैक्टिकल होगा उसके अंदर आपके पास जो है आपके पास है, वो आपने साथ साथ कंटिन्यू करनी है। इसके अलावा जो आपका दूसरा पोर्शन है उसके अंदर आपके पास क्या है, स्प्रेडशीट के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें एक्सक्लूड कर दी गई हैं, जिसके अंदर बेसिक तो सारी चीज़ें शामिल हैं लेकिन उसके अंदर आपके पास अर्थमेटिक और लॉजिकल फार्मूलाज वगैरह को इस्तेमाल करने का खत्म कर पोर्शन को ख़त्म कर दिया गया है। तो फंक्शन हमारे पास हैं उसके अंदर आपके पास, तो आपके पास क्या है कि अर्थमेटिक और लॉजिकल फंक्शंस को और यहाँ पे इसी के साथ साथ आपके पास नेस्टेड इफ को वो ख़त्म कर दिया गया है जो आपके लिए वहाँ पे शामिल हैं। तो उसके अंदर आपके पास सम है, मैक्सिमम है, मिनिमम है, एवरेज और काउंट है। तो इस तरीके से ये आपके ये टॉपिक्स हैं। तो यहाँ पे अब आपके पास हमने आगे स्प्रेडशीट के बारे में बात करेंगे कि स्प्रेडशीट क्या होती है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के बारे में। तो उसमें भी हम बात कर रहे हैं कि फंक्शन जो हैं वो आपके कुछ खत्म कर दिए गए हैं, सिर्फ हमारे पास क्या हैं बेसिक फंक्शंस हैं। तो इसके अलावा आपके पास टूल्स और डाटा के हिस्से के अंदर आपके पास स्पेलिंग, चेकिंग, ऑटो करेक्ट वगैरह के ऑप्शन है, लेकिन शीट की प्रोटेक्शन और सॉर्टिंग वगैरह के हिस्से को ख़त्म कर दिया गया है। उसके अलावा फॉर्मेटिंग सेल्स वगैरह के बारे में तमाम ऑप्शंस वगैरह हैं उसके लिहाज से आपके पास, और आखिर में हमारे पास प्रिंटिंग है। तो ये तमाम टॉपिक्स हैं जो आपको बताना लाजमी थे कि ये इस तरीके से शॉर्ट कर दिए गए हैं। तो हम इंशाल्लाह ताला इसी के लिहाज से अपनी स्टडी करेंगे और इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट लेक्चर के अंदर उम्मीद है कि आप तमाम लोग जूम मीटिंग इंस्टॉल कर चुके होंगे। तो इंशाल्लाह ताला आपके पास जूम मीटिंग होगा तो फिर हम उसके लिहाज से जूम के ऊपर बाकी लोगों के साथ बात करेंगे। तो इसलिए आपकी जो अटेंडेंस है, वो जो हाजिरी है, वो जूम मीटिंग के जरिए ही होगी। इसलिए नेक्स्ट लेक्चर तक मुझे इजाज़त दीजिए और इस चीज़ को लाजमी बनाइए कि आपके पास जूम मीटिंग इंस्टॉल हो ताकि आप लोग सवाल जवाब कर सकें।